हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। हमने पिछले वीडियो में इस बोर्ड को बनाया था जो कि 4440 आईसी वाला ऑडियो एम्पलीफायर है, जो कि इस ब्लूटूथ मॉड्यूल के साथ में बनाया था हमने। और आज के इस वीडियो में हम इस ब्लूटूथ मॉड्यूल से जो हमिंग नॉइस निकलता है उसे कैसे कम करना है उसे देखेंगे। तो चलिए देखते हैं हम इसे कैसे कम करेंगे। What we do here is go back. इस वीडियो के लिए मुझे बहुत से कमेंट्स आए थे, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ध्यान से देखिए, तभी आपको समझ में आएगा कि इसका प्रॉब्लम क्या है कि इस मॉड्यूल से हमें हमिंग नॉइस सुनाई देता है अपने स्पीकर में। तो अब मैं इस बोर्ड को ऑन करने जा रहा हूँ और आपको सुनाता हूँ कि इसमें किस टाइप से हमिंग नॉइस आता है। Bluetooth mode. ये देखिए, आपको अगर समझ आ रहा होगा, ये इस टाइप से हमिंग नॉइस इसमें आता है और हमें इसे कम करना है। तो चलिए देखते हैं हम इसे कैसे कम करेंगे। आपको इस नॉइस का मैं रीज़न बताता चलूँ तो इसका जो कारण है वह ये है कि हमने जो इसमें पावर सोर्स दिया है 5 वोल्ट का, वो इसी बोर्ड से दिया है जो कि सेम पावर लाइन में है। और सेम पावर लाइन होने के कारण इसमें जो हमिंग नॉइस है वो प्रोड्यूस होता है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ से 5 वोल्ट ना दे करके हम इस टाइप से एक मोबाइल चार्जर का यूज़ करेंगे जो कि 5 वोल्ट का है। इससे हम सप्लाई देंगे। इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव मैं इसमें इनपुट दूंगा। और चलिए देखते हैं हम इसे कनेक्ट करके। इस चार्जर से इसके कनेक्शन कर लिया है मैंने। इसका आउटपुट जो है इस बोर्ड में दे दिया है और मैं इस बोर्ड को अब ऑन करने जा रहा हूँ और देखते हैं फिर हमारा नॉइस आता है या नहीं आता। ये देखिए, हमारा बोर्ड ऑन हो गया है। अभी स्पीकर के पास में देखिए कोई नॉइस नहीं आ रहा है, हमें कुछ भी सुनाई नहीं आ रहा है। इस तरह से हमने इस जो नॉइस को ख़त्म कर दिया है। अब मैं इस बोर्ड में वापस से इसी बोर्ड से सप्लाई देने वाला हूँ, फिर देखते हैं हम इसमें नॉइस आता है या नहीं। इसके लिए मैं निकाल लेता हूँ इसे और मैं इस बोर्ड से वापस कनेक्शन कर रहा हूँ। फिर देखते हैं हम कि इसमें नॉइस आता है या नहीं। ये ऑन हो गया है। अब देखते हैं हम इस स्पीकर के पास में। ये देखिए, हमें नॉइस सुनाई आ रहा है। जो हमिंग नॉइस है वापस से आ गया है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जो नॉइस का कारण क्या है और इसे हमें कैसे ख़त्म करना है। कि वीडियो में इतना ही। अगर आपको कुछ पूछना हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। और आपको ये वीडियो अगर पसंद आया होगा तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।